ये है हमारा 1.5 मंथ बेबी। इसने अभी रिफ्लेक्स देना स्टार्ट कर दिया है, तो मैं इस खिलौने की हेल्प से देख रही हूँ कि रिफ्लेक्स देता है या नहीं। जब मैं इसको लेफ़्ट लेके जाऊँगी तो ये लेफ़्ट में देखेगा, जब मैं इसको राइट लेके जाऊँगी तो ये राइट में देखेगा। इट मीन्स बेबी एक्टिव है और इसने अभी रिएक्ट करना स्टार्ट कर दिया है चीज़ों की तरफ। तो इस स्टेज पर आप बेबी को न्यू खिलौने इंट्रोड्यूस कर सकते हैं जिसमें से साउंड आती हो, क्योंकि ये साउंड के लिए अच्छा रिएक्ट करने लगे हैं। ऐसी और वीडियोज़ के लिए लाइक, फॉलो एंड शेयर।